अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए आज बात करते हैं उन चंद कॉमन मिथ्स के बारे में जो कि लोगों में अमूमन पाई जाती हैं हड्डियों और जोड़ों को लेकर। सबसे कॉमन मिथ जो जोड़ों के रिगार्डिंग लोगों में पाई जाती है वो ये है कि क्या उंगलियां चटखाने से जोड़ों का आर्थराइटिस हो जाता है। इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उंगलियां चटखाने से जो आवाज़ आती है वो हड्डियों के रगड़ खाने की वजह से नहीं होती। उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये होती है कि जो जोड़ों का फ्लूइड होता है, जिसको उर्फ़े आम में साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है, वो एक बबल की तरह बनता है और वो फट जाता है, जिसकी वजह से वो एक आवाज़ आती है। हाँ, इसकी वजह से ये हो सकता है कि जोड़ों के चटखाने की आदत की वजह से आपको उंगलियों में भारीपन महसूस हो, या बार बार चटखाने की वजह से आपको सॉफ्ट टिश्यू का डैमेज हो और थोड़े से जॉइंट की स्वेलिंग या पेन फील हो।